السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأتموا الحج والعمرة لله إلى أن قال سبحانه وتعالى: فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدى فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام اتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. حج بيت الله اور عمرے کے احکام سے متعلق یہ جو آیت کریمہ ہمارے سامنے ہے، اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ وتعالی اخیر میں آیت کریمہ کے اس ٹکڑے میں ارشاد فرماتا ہے: فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ. یہاں سے حج تمتو کے احکام بیان کیے جا رہے ہیں. حج کی تین قسمیں ہیں. ایک وہ حج ہوتا ہے جس میں صرف حج کی نیت کی جاتی ہے، اہلا میں تیرے گھر کے حج کے لیے حاضر ہوں، اللہم لبیک حج. دوسرا وہ حج ہے جس میں حج اور ساتھ ساتھ عمرہ دونوں کی نیت کی جاتی ہے، اہلا میں حج اور عمرے کے لیے حاضر ہو رہا ہوں، اللہم لبیک حج و عمرہ. تیسرا جو حج ہے وہ ہے حج تمتو، جس میں اصل میں نیت جو ہوتی ہے وہ پہلے عمرے کی ہوتی ہے، اور عمرے سے مکمل سے فارغ ہونے کے بعد، عمرہ مکمل کر لینے کے بعد، پھر نئے سرے سے اسی سفر میں اسی عمرے کے بعد حج کی نیت کی جاتی ہے اور حج بھی کیا جاتا ہے. تو اس میں حج اور عمرے کی نیت نہیں ہوتی، بلکہ عمرے کی نیت ہوتی ہے اور پھر عمرے سے فائدہ اٹھا کر کے آگے مستقل طور پر حج بھی کیا جاتا ہے، جس کو حج تمتو کہتے ہیں. تینوں میں فرق یہ ہے کہ حج افراد میں صرف حج ہوتا ہے، حج قران میں حج اور عمرہ دونوں ہوتا ہے، اور ایک ہی احرام سے، یعنی ایک بار جب ہم یہاں سے نکلتے ہیں اور راستے میں احرام کرتے ہیں، یعنی اللہم لبیک حجا و عمرۃ کہتے ہیں، تو اس کے بعد 10 تاریخ ہی کو جا کر کے ہم احرام سے فارغ ہوتے ہیں، احرام کھولتے ہیں. اور تیسرا جو حج ہے حج تمتع، جسے تقریباً ساری دنیا کے لوگ کرتے ہیں الا ماشاءاللہ، باہر کے جتنے لوگ ہیں غیر مکے کے علاوہ کے جو لوگ ہیں، آفاقی جن کو کہا جاتا ہے، وہ لوگ عام طور پر حج تمتع کرتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حج کی تلقین صحابہ کرام کو فرمائی تھی. آپ نے حج تمتع نہیں کیا تھا، لیکن آپ کی بیویوں نے اور آپ کے صحابہ کرام نے حج تمتع کیا تھا، اور آپ نے حج تمتع کرنے کا انہیں حکم بھی دیا تھا. خود حج تمتع نہیں کیا تھا، اس کی وجہ بتلائی تھی کہ میرے ساتھ کیا دشواری. بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حج تمتع کے بارے میں تلقین فرمائی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آدمی یہاں سے عمرے کے احرام سے پہنچتا ہے اور عمرے کے 4 کام کر کے مکمل فارغ ہو جاتا ہے، کپڑے اتار دیتا ہے، اپنے کپڑے پہن لیتا ہے، اور احرام کی ساری پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، اور پھر 8 تاریخ کو نئے سرے سے حج کا احرام باندھتا ہے اور پھر حج کے کام مکمل کرتا ہے. تو یہ مستقل طور پر عمرہ اور پھر مستقل طور پر حج، اس کو حج تمتو کہتے ہیں. یہاں پر حج تمتو کے احکام بیان کیے جا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: فمن تمتع فإذا أمنتم، جب تم بے خوف ہو جاؤ. یعنی شروع میں آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، حج اور عمرہ اللہ کے لیے مکمل کرو، اگر تمہیں روک لیا جائے، اگر تمہیں روک لیا جائے، بیماری کی وجہ سے روک دیے جاؤ، یا کوئی مشکل کی وجہ سے روک لیا جاؤ، خوف کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے، دشمن کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے، اس کے سارے احکام بیان کرنے کے بعد اللہ یہاں فرماتا ہے فَإِذَا أَمِنْتُمْ، جب تم معمول ہو جاؤ، بے خوف ہو جاؤ. یعنی مثال کے طور پر تمہیں کوئی بیماری کا خوف نہ ہو، کسی دشمن کا خوف نہ ہو، تم بے خوف ہو جاؤ، معمول ہو جاؤ، مطمئن ہو جاؤ، یہ صورت حال ہو، یعنی آپ سارے کام عمرے کے حج کے مکمل کر سکتے ہو، کوئی خوف نہ ہو کہ تمہیں بیچ سے واپس آنے کی نوبت آ جائے، مکے میں داخل ہونے سے روک دیا جائے، ایسی کوئی نوبت نہ آئے، بلکہ تم بے خوف ہو، پورے طور پر تمہیں مکے میں جانے کی اور عبادت کرنے کی آزادی ہو، کوئی مسئلہ نہ ہو. تو اللہ فرماتا ہے جب تم بے خوف ہو جاؤ، تمہیں کوئی ڈر نہ ہو. فمن تمتع بالحج فمن تمتع بالعمرۃ الى الحج، اب اس کے بعد جو شخص عمرے سے فائدہ اٹھا کر کے حج بھی کرے، عمرے سے فائدہ اٹھا کر کے حج بھی کرے، جو شخص فائدہ اٹھائے عمرے سے اور اس کے بعد الى الحج حج تک پہنچے، یعنی
उम्रे से फायदा उठा करके उम्रा मुकम्मल कर ले, अब हज भी करें उसके लिए, इसी को हज तमत्तु कहा जाता है। उम्रा मुकम्मल करने के बाद आदमी हज करें। अल्लाह फरमाता है फमस्तयसरा मिनल हदी, तो उसे जो मैसर हो कुर्बानी देनी होगी, उसे जो भी मैसर हो कुर्बानी देनी होगी। यहां पर एक बात बयान कर दी गई कि हज तमत्तु करने वाले को कुर्बानी देना जरूरी है। अच्छा, यही चीज किरान करने वाले के लिए भी है, जो यहीं से हज और उमरा दोनों की नियत करता है और एक ही एहराम में हज और उमरा दोनों को मुकम्मल करता है, उसके ऊपर भी कुर्बानी वाजिब है। लेकिन यहां चूंकि अहकाम सिर्फ तमत्तु के बयान किए जा रहे हैं, इसलिए अल्लाह फरमाता है जो हज तमत्तु करे उमरा करने के बाद फायदा उठाए और हज भी करे उसके ऊपर जो भी मैसर हो वो कुर्बानी पेश करे। तो तमत्तु करने वाले के लिए कुर्बानी वाजिब है। अगर नहीं कर सकता किसी वजह से, पैसा नहीं, ताकत नहीं, तो उसके अहकाम आगे आ रहे हैं कि वो क्या करे, लेकिन असल यह कि कुर्बानी उसके ऊपर वाजिब है। जो आसानी हो, फमस्तयसरा, जो आसानी है, जो आसानी हो का मतलब है कि अल्लाह ताला अगर उसे इस्तेआदा दे तो वो उनकी कुर्बानी करे, नहीं तो मिसाल के तौर पर बकरे की कुर्बानी करे, और नहीं तो गाय की बैल की कुर्बानी करे, यानी ऊंट की करे, फिर गाय की करे, फिर बैल, फिर बकरे वगैरह की करे, जो चाहे वो कर सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अजवाजी मुतहरात की तरफ से गाय की कुर्बानी की थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अजवाजी मुतहरात की तरफ से गाय की कुर्बानी पेश की थी। हज जिसको हजतुल वदा कहते हैं, आपने एक ही हज किया है, उस हज में आपने अपने बीवियों की तरफ से गाय की कुर्बानी पेश की थी। खैर, अब यहां पर एक चीज ये मसला भी यहां पर मुफस्सिरीन ने लिखा है और वो हदीसों के अंदर मसला मौजूद है कि कौन सा हज ज्यादा अफजल और बेहतर है, कौन सा हज अफजल और बेहतर है। इससे पहले बात आ चुकी है कि अफजल हज जो है तीनों किस्मों में से यही हज है जिसको हज तमत्तु कहा जाता है, क्योंकि इसमें मुस्तकिल उमरा भी है और मुस्तकिल हज भी है। दूसरी वजह जो है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यहाँ से आप तशरीफ ले गए थे, मदीना से आप गए थे सन 9 हिजरी में हज तमत्तु, हजतुल वदा जिसको कहा जाता है, उस मौके पर तकरीबन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1,14,000 या बाद सीरत निगार लिखते हैं कि तकरीबन 1,25,000 के करीब लोग मौजूद थे, मुनादी करा दी गई थी और हर तरफ से लोग अल्हम्दुलिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने के लिए गए थे। और आपने फरमाया था, ऐ लोगों, मुझसे हज का तरीका सीख लो, मुझे नहीं मालूम, हो सकता है कि आइंदा साल हमारी आपसे मुलाकात न हो। और वाकई एक साल के बाद ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई। खैर, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तमत्तु हजतुल वदा सन 10 हिजरी में किया था और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई। आइंदा ये हज का मौसम नहीं आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को ये हुक्म दिया, आपने फरमाया जो लोग अपने साथ कुर्बानी का जानवर न लाए हों, जो लोग अपने साथ कुर्बानी का जानवर न लाए हों, वो उमरा करके हलाल हो जाए, यानी एहराम तो कर लिया है, यानी अल्लाहुम्म लब्बैक का उमरतन तो कह लिया है, उसके बाद अब मक्का पहुंचे हैं, तवाफ करें, सही करें, सर के बाल मुड़ाएं या कटाएं और उसके बाद उमरे के अहकाम, उमरे के अमाल मुकम्मल करके वो हलाल हो जाएं और उमरे की सारी एहराम की सारी पाबंदियां खत्म हो जाएंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को यह हुक्म दिया। अक्सर बेशतर सहाबे किराम अपने साथ कुर्बानी का जानवर नहीं लाए थे, आपकी अजवाजी मुतहरात के साथ भी कुर्बानी का जानवर नहीं था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और चंद सहाबा के पास कुर्बानी का जानवर है। हुक्म यह है कि जो लोग कुर्बानी का जानवर ले गए हों अपने साथ में, वो हज्जे किराम करें, वो हज्जे किराम करें, यानी क्या मतलब, तवाफ करें और उसके बाद सही करें और उसके बाद फिर उमरे के एहराम की हालत में ही रहे, यहां तक कि 8 तारीख को मक्का पहुंचे और मक्का 8 तारीख को मीना जाए और सारे काम करने के बाद फिर 10 तारीख को आकर के वो तवाफ करें, सही करें और फिर उसके बाद अपने एहराम को खोल दें। बीच में, यानी उमरे और हज के बीच में हलाल होने की कोई सूरत नहीं होती है हज्जे किराम के अंदर, और ऐसे ही इफ़्रात के अंदर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई कि अगर मुझे ये बात पहले से मालूम होती, जो बात मुझे बाद में मालूम हुई, तो मैं भी अपने साथ में कुर्बानी का जानवर नहीं लाता, मैं भी अपने साथ कुर्बानी का जानवर नहीं लाता, और अपने साथ कुर्बानी का जानवर नहीं लाया होगा तो मैं भी ऐसा थी तुम्हारी तरह से, मैं भी हज तमत्तु करता, मैं भी एहराम उमरा मुकम्मल करके एहराम खोल देता और उसके बाद फिर 8 तारीख को हज का एहराम तुम्हारे साथ मैं भी बांधता, लेकिन चूंकि मैं कुर्बानी का जानवर लाया हूं इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं
तुम्हारे साथ मैं हज तमत्तु नहीं करूंगा, मैं हज किरान करूंगा, तुम सब हज तमत्तु करो। इससे वाजह होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह बतलाई कि आपने तमत्तु क्यों नहीं किया। अगर ये वजह ना होती तो आप भी तमत्तु करते, और आपने सारे सहाबे किराम को हुक्म दिया कि तुम हज तमत्तु करो, उमरा कंप्लीट करो, फिर 8 तारीख को हज का एहराम बांधो, हज भी मुकम्मल करो। और यही सबसे ज्यादा फजीलत वाला और सबसे ज्यादा ऊंचे मकाम का हज है। वैसे जो भी हज की तीनों शक्लों में से कोई भी हज कर लेगा तो हज की जो फजीलत है कि उसके सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, वो ऐसे गुनाहों से माफ हो जाएगा जैसे अपनी माँ के पेट से आज ही पैदा हुआ हो, ये फजीलत उसे हासिल होगी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर तीनों में दर्जा बयान किया जाए ऊंचा, तो ऊंचा दर्जा हज तमत्तु का है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस साबित है। अच्छा, अब इस उम्रे को हज में शामिल कर दिया, हज को उम्रे में शामिल कर दिया गया, मुस्तकिल तौर पर उम्रा भी किया गया, फिर हज भी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस वक्त सहाबे किराम ने पूछा था कि अल्लाह के नबी, ये मामला सिर्फ क्या इसी साल के लिए है कि जो उम्रा करने के आए हैं उम्रा कर रहे हैं और फिर हज भी करेंगे, या सिर्फ इसी साल के लिए है या हमेशा के लिए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, ये हमेशा के लिए है, हमेशा के लिए है। बल्ले अबदी अबद, आपने फरमाया हमेशा हमेश के लिए है, यानी ये हुक्म सिर्फ इस साल के लिए या किसी वजह से नहीं है, हमेशा के लिए है कि ये उम्रा जो है हज के अंदर शामिल हो गया है, उम्रा जो है हज के अंदर दाखिल हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की वजाहत कर दी, दखलतिल उम्रतु फिल हज इला यौमिल क़ियामा, उम्रा जो हज में शामिल हो चुका है, दाखिल हो चुका है क़यामत तक के लिए। तो ये बात भी वाज़ह हो गई, ये मामला कोई खास नहीं था बल्कि ये हमेशा हमेश के लिए था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को समझा दिया। तो ये होगी बात, फैदा अमीन तुम फमन तमत ताबिल उम्र तेल हज जी फमस्त ही सरा मिनल हज। उसके बाद अल्लाह ताला आगे फरमाता फमन तम फमन लम यजिद, अगर उसी को कुर्बानी मैसर ना, यानी कोई आदमी कुर्बानी ना कर सकता, मिसाल के तौर पर 5 सुरियाल, 6 सुरियाल, 4 सुरियाल आज भी कुर्बानी पे खर्च होते, अगर किसी आदमी के पास हैसियत ना हो कि वो कुर्बानी खरीद सके, कुर्बानी का मतलब पेश कर सके, तो उसका हल क्या है? उसका हल ये है कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है उसे चाहिए कि वो क्या करे, उसके बदले में कुर्बानी ना करे, उसके बदले में वो 10 दिनों का रोजा रखे, जिसमें से 3 रोजे हज के अय्याम में और 7 रोजे वापस आने के बाद, 7 रोजे वापस आने के बाद, 3 रोजे अय्याम हज में और 7 रोजे वापस आने के बाद। ये 3 रोजे जो अय्याम हज में रखे जाएंगे, जरूरी है कि वो यौमुल नहर उसके अंदर ना हो और यौम अरफा उसके अंदर ना हो। यौम नहर कुर्बानी का दिन जो है वो उस दिन रोजा रखना हराम है, आप जानते ही हैं। यौम अरफा जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने वैसे तो हाजियों के लिए उसके अंदर रुख्सत है कि भाई वो हाजी रोजा जो उन्नत रोजा है, 2 साल के गुनाह माफ होते हैं, वो हाजियों के लिए वो फजीलत नहीं। लेकिन ये शख्स जिसने कुर्बानी नहीं पेश की है, कुर्बानी पेश करने की ताकत नहीं है, उसके लिए इस बात का हुक्म है कि भाई उसके लिए मतलब सराहत के साथ है कि वो न कुर्बानी के दिन रोजा रखेगा और न ही अरफा के दिन रोजा रखेगा, जबकि वो उसके लिए फजीलत का है भी नहीं, लेकिन उसे इस बात की रुख्सत नहीं है कि वो अरफा के दिन रोजा रखे। तो यौमुन नहर और यौम अरफा इन 2 दिनों को छोड़ करके बकिया वो अय्याम हज में जो भी उसके लिए मैसर हो 3 दिनों का रोजा रख ले। अब आप सोचते होंगे कि क्या यौम अय्याम तशरीक में रोजा रख सकता है या नहीं रख सकता है? अय्याम तशरीक में रोजा वो रख सकता है, इसकी रुख्सत दी गई सही बुखारी के अंदर हजरत उम्मे मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा और इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, वो बयान करते हैं लम यरखस फी सियाम अय्याम तशरीक अन युसम इल्ला लिमन लम यजिद अल-हदी। अय्याम तशरीक में यानी 11, 12 और 13 तारीखों में रोजा रखने की रुख्सत उसी शख्स को दी गई है जिसके पास कुर्बानी करने की ताकत ना हो, उसके बदले में उसे रोजा रखना हो तो उसे रुख्सत दी गई है। तो गोया कि और लोगों के लिए इजाजत नहीं है कि वो रोजे की फजीलत हासिल करें, नफली रोजा रखे मिसाल के तौर पर अय्याम तशरीक में, लेकिन जिसके पास कुर्बानी ना हो और हज तमत्तु कर रहा हो उसके लिए रुख्सत है कि अय्याम तशरीक में भी रोजा रख सकता है। तो अय्याम तशरीक में और उससे पहले मिला करके वो 3 रोजा रख ले, यौमुन नहर को यौम अरफा को रोजा ना रखे, बकिया 7 रोजे जब वापस आ जाए, जहां कभी हिंदुस्तान का भी हिंदुस्तान वापस आ जाए और वापस आने के बाद अपने वतन में वो 7 रोजे रखे। इस तरह से अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तिल का अशरतुन कामिला, ये कुल 10 रोजे, इन 10 रोजों के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला उसको उस कुर्बानी के छूटने का सबाब अदा फरमाएगा जो उसकी ताकत नहीं थी और उसने कुर्बानी पेश नहीं की है।
अल्लाह ताला आगे फरमाता है, ये जो हुक्म बयान किया जा रहा हज तमत्तु का कि आदमी आए उमरा करके हलाल हो जाए फिर नए सिरे से इहराम बांधे हज करे, ये हुक्म मक्के वालों के लिए नहीं है। ये हुक्म किसके लिए है? मक्के वालों के लिए नहीं। ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام, ये हुक्म उन लोगों के लिए नहीं है जो लोग मस्जिद हराम के पास हाजिर हैं, यानी मस्जिद हराम की सराउंडिंग में या मक्के के रहने वाले लोग हैं, इन लोगों के लिए ये मामला नहीं। किसके लिए है? आफाकियों के लिए है जो मक्के के अलावा दूर दराज से दूसरे ममालिक से या दूसरे इलाकों से आते हैं, ऐसे लोगों के लिए ये हज तमत्तु का अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है कि उनके लिए है। क्यों? इसलिए कि मक्के वाले वही हैं, वो हमेशा उमरा कर सकते हैं, उनके लिए उमरे की तो कोई पाबंदी नहीं, वो अपने घर से बाहर जाए, हुदूद हरम से बाहर निकले, इहराम पहन करके आ जाए, उमरा कर ले, तो ये रुख्सत उनके लिए है, ये मकाम ये फजीलत उनके लिए है जो बाहर से हज करने के लिए उमरा करने के लिए आते हैं। और अय्यामे हज के महीनों में अगर आते हैं तो ऐसे सूरत में वो मेरे भाइयों को हज भी करेंगे। यहां पर एक मसला मुफस्सिरीन ने लिखा है कि क्या वो लोग मस्जिद हराम के पास ही रहते हो सिर्फ उन्हें इजाजत नहीं है, या पूरे शहर मक्का में रहने वाले हो उनको उनके लिए हुक्म नहीं है? इस बारे में उलमा ने थोड़ी सी गुफ्तगू की है। उसका जो खुलासा मुफस्सिरीन ने राजह तौर पर बयान किया है वो ये है कि अगर हरम से इतने फासले पर रहता हो कोई शख्स, वहीं का रहने वाला हो, सऊदीया का भी हो, मक्का ही का हो, लेकिन इतने फासले पर रहता हो जितने फासले पर उसके ऊपर सफर की रुख्सत उसे मिलती हो, सफर की मसाफत के बराबर वो फासले पर रहता हो, इतने दूरी पर है कि उतने दूरी में उसको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रुख्सत है कि वो मुसाफिर माना जाएगा, वो नमाज को कसर करेगा, इतनी अगर मसाफत पर रहता है तो उसके लिए भी ये काम जायज। लेकिन जो लोग सफर की मसाफत से कम दूरी पर रहते हो ऐसे लोगों के लिए हज तमत्तो नहीं है बल्कि ये दूर वालों के लिए है। ये बात बयान फरमाई और इसी चीज को इमाम इब्ने जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह शेख अल फसरीन है उन्होंने इसको राजीह करार दिया है। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वत्तकुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला से डरो। और ये मेरे भाइयों खुलासा निचोड़ अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा, सारी इबादतों का मकसद तक्वा है, सारी इबादतों का राज जो है तक्वा है। अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करना, उसकी बंदगी करना, उसके अज़ाब से अपने आप को बचाना, इसी इखलास इसी नीयत के साथ हमें अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी करनी है। वअलमु अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और ये जान लो कि अल्लाह तबारक व तआला सख्त गिरफ्त वाला है, सख्त सजा देने वाला है। तो अल्लाह तबारक व तआला दोनों बातें बयान फरमा दी हैं, एक तो ये कि अल्लाह तबारक व तआला कहता अल्लाह से डरो, तक्वा अख्तियार करो, और ये भी जान लो कि अल्लाह का अज़ाब बहुत सख्त है। तो इबादत और बंदगी में तक्वा सबसे बुनियादी चीज है, तक्वे ही के लिए सारी इबादतों का हुक्म दिया गया है, और यही अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वसीयत तमाम अव्वलीन व आखिरीन को कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला से डरे, अपने और अल्लाह के अज़ाब के बीच में इन सारी इबादत को करके दीवार खड़ी कर ले ताकि अल्लाह तबारक व तआला उसे अपने अज़ाब से बचा ले। अल्लाह से हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें और आपको हज और उमरे के अहकाम का मसला हो या दीगर इबादत का, अल्लाह तबारक व तआला हमें अल्लाह का तक्वा अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह से डरने की तौफीक अता फरमाए, और तक्वे का तोशा, तक्वे का ज़ादे राह, तक्वे का खजाना अल्लाह तबारक व तआला हमें इस दुनिया में लेकर जीने की, और यही खजाना यही ज़ादे सफर लेकर के अल्लाह तबारक व तआला हमें सफर आखरत पर जाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।